हेलो दोस्तों, आप सभी कैसे हो? शायद अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो मज़ेदार होने वाला है। तो देखिए, ये एक तो जंगली सुअर है। ये गांव में आ चुका है और ऐसा ऐसा टाइप का जो जंगली सुअर और कुछ जंगली हर जानवर लोग गांव में अभी आ रहे हैं। क्या है कि अभी क्या है कि कली युग का ये अंत होने वाला है, शायद ऐसे बोल रहे हैं। जो पुरानी जो तहत जो नियम लिखा हुआ है पुराणिक में, ऐसा टाइप का बोल रहे थे लोगों का दूसरा दूसरा कैसा है कि मत ऐसा रहता है। तो ये देखिए, जंगली सुअर हर जो जंगल में मिलता है, तो अभी अभी गांव में आ चुका है। सब जंगली सुअर लोग गांव में आ रहे हैं। कुछ जो हमारा यहाँ का भालू आ रहा है, बा क्या कि टाइगर भी आ रहा है, तेंदुआ आ रहा है, सब आ रहा है इधर गांव में। अभी आ रहे हैं। गांव में आतंक मचा हुआ है हर तरफ के हमारा यहाँ। लेकिन नहीं, अभी देखिए ये गांव का जो सीनरी है, और ये गांव में एक सुअर आ चुका है, और अभी देखिए जंगल में भी जा रहा है, आ रहा है, ऐसे टाइप हो गया है। तो आज का वीडियो कैसा लगा दोस्तों? अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट, और नया है तो सब्सक्राइब कर लेना और दूसरों को भी शेयर कर लेना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।